नमस्कार दोस्तों, मैं हूं तुषार और लेकर आए हूं आपके लिए एक नया वीडियो। जी हाँ दोस्तों, आज हम लोग देखने वाले हैं रूट्स कंपनी का मेगासोनिक हॉर्न और करने वाले इसकी अनबॉक्सिंग, जानने वाले इसके प्राइस को। और इसी के साथ साथ इसे हाई पावर देने के लिए हमें रिले का यूज़ करना होता है, तो आज हम लोग देखेंगे इस रिले को भी और करेंगे इसकी अनबॉक्सिंग। तो देखते रहिए मेरे साथ ये वीडियो। स्वागत है आपका तुषार गुरुजी चैनल पे। दोस्तों, ये है रूट्स कंपनी का मेगासोनिक हॉर्न, जो कि आपको 1 ईयर की वारंटी में मिलता है। इसका साउंड काफ़ी आइडियल है और ये काफ़ी स्टाइलिश लुक में भी आपको मिलता है। तो करते हैं इसकी अनबॉक्सिंग और देखते हैं इसमें आपको क्या चीज़ें मिलती हैं। जी हाँ दोस्तों, इस मेगासोनिक हॉर्न को हम लोगों ने अनबॉक्स कर लिया है और जैसे कि आप देख रहे हैं, ये काफ़ी स्टाइलिश लुक में आपको देखने को मिल रहा है। इसमें क्रोम फिनिशिंग दी गई है और काफ़ी हैवी भी है ये। इसके प्राइस की हम लोग बात करें तो ये आपको 900 रुपीज़ में मिल जाता है। दोस्तों, वीडियो को पूरा देखिएगा। इस मेगासोनिक हॉर्न को हाई पावर देने के लिए हमें एक रिले का भी यूज़ करना होता है। हम उस रिले का भी अनबॉक्स करेंगे, तो देखते रहिए मेरे साथ ये वीडियो। दोस्तों, ये है रिले, जो कि मेगासोनिक हॉर्न को हाई पावर देने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। ये रिले हॉर्न को हाई पावर
देता है और काफ़ी अच्छा साउंड प्रोड्यूस करता है। इस रिले के प्राइस की हम लोग बात करें तो ये आपको 100 रुपीज़ में मिल जाता है।